बात की जाए BND की, इट्स वन ऑफ द बेस्ट. आप यू पर्सनली वर्क्ड विद देम एंड एन एसोसिएशन, व्हाट इज योर बेस्ट लुक विद योर आउटफिट्स व्हिच इज गॉन सो फार? व्हेनेवर डॉरिस हैज टू डू एनीथिंग विद माय आउटफिट्स, आई कीप माय माउथ शट. शी इज द बॉस. व्हाटएवर शी डज, इट्स नॉट ओनली गुड, इट्स जस्ट द बेस्ट. एंड द लुक दैट शी गिव्स विद माय आउटफिट्स, इट्स जस्ट लाइक यू नो मूवी कमिंग रियल. इट्स लाइक दैट. एंड आई थिंक वीव ऑलवेज जेल्ड वेरी वेल फ्रॉम डे वन दैट आई हैव बीन नोइंग डॉरिस. शी नोज व्हाट आई डू, आई नो व्हाट शी डज. एंड आई थिंक दैट्स द बेस्ट थिंग व्हेन अ टीम कैन वर्क टुगेदर एंड हैव फुल कॉन्फिडेंस ऑन ईच अदर. आई थिंक द लुक्स दैट आर क्रिएटेड ऑलवेज द बेस्ट. बट एमी, आई हैव टू टेल यू, हमारा जो अभी तक का सबसे बेस्ट लुक रहा वो हम लोगों ने लास्ट जुलाई में आई थिंक हम लोगों ने शूट किया था. उसका नाम था रन अवे ब्राइड. उसमें तीन मॉडल्स थे, कविता, एलिसिया एंड शिल्पी. उनको जो हमने लुक दिया था अवनगाड़ा लुक, वो जो लुक्स थे वही क्रिएट आज करके मैंने अपने स्टूडेंट को सिखाया. उसमें से एक मॉडल को आपने अभी देखा. और एमी का मतलब ऐसा नहीं रहता कि मेरे ड्रेसेस दिखाओ, मेरे कपड़े दिखाने जरूरी है, हेयर मेकअप नहीं. वो जस्टिफाई हमको बोलती तुमको जो करना है करो, और हम लोग तो मतलब उसमें मैं क्रेजी हो जाती हूँ. सो उसमें क्या होता है, हमारे को भी मिलता है कुछ करने के लिए. सो जब भी एमी का कोई शूट आता है मुझे लगता है कुछ नया करना है. आई ऑलवेज देयर फॉर हर. थैंक यू. Of course, you have to look good all the time, so I think it's very important for a model or to be in the fashion industry to look always good and beautiful. How does it feel to become part of this kind of industry? It's great feeling because there are a lot of new students who are coming out, and they'll be working very soon with a lot of senior models, actresses and everyone. I wish them all the best. But what kind of hairstyle do you basically prefer as such? It depends on the concept basically, what the director needs, or the look of the movie or a picture, whatever. You know, there are many celebrities, there are challenges like Javed and Doris. Whom do you prefer to have a Sik Bharat and Doris is the name basically. Everyone knows in India and abroad, Doris is everywhere. I prefer here. Yeah. It's more of education. We've been taught here and it's more experienced people. So this is the right place. What's going on in your professional front asset? Are you working on any projections? Well, yeah, I've opened my company called Smoke Studio, okay, which I'll be starting my modeling agency, okay, and film production. Are you following Fakir Film Award? Yeah, of course, I follow. And which team was your team? Well, Netherland is my favorite, so okay, Let's see what happens. And besides, you know, Mumbai Metro is something new to the city. Have you taken the ride for Mumbai? No, I've not taken the ride because there's a lot of crowd. It's totally packed. So once the crowd becomes less, then definitely I will. Last question, as you mentioned, you opened up a production office in the modeling agency. So when will we see a movie coming from your production office? I just opened, so I'm starting with the modeling agency right now. I'm starting with the academy also, modeling academy. So films down the line, after 6 months, definitely. And besides that, you're engaging in another venture as such? Well, yeah, I'm busy with setting up with this thing. Once I get free, then I'll. Thanks a lot. Thank you. I think Bharat and Doris has been the pioneer in the industry. I'm glad that they're 30 years down the line of this profession. Bahut hi कम लोग हैं जिन्होंने फैशन इंडस्ट्री को या ब्यूटी इंडस्ट्री को इतने सालों से देखा है. एंड दे हैव बीन डूइंग मार्वेलस जॉब टिल डेट. एंड आई एम श्योर जो बच्चे आज यहाँ से, जो भी टैलेंट यहाँ से ग्रेजुएट करके निकल रहा है, दे हैव अ लॉन्ग वे टू गो, क्योंकि सही टैलेंट के हाथ के नीचे उन्होंने ट्रेनिंग और ग्रूमिंग. आज फाइनल डे है बच्चों का, तो उसके बारे में क्या कहना है? आज अवार्ड मिलने वाला है, कौन आपका फेवरेट रहा है स्टूडेंट? ये एक स्टडी प्रोसेस है. आई थिंक उन्होंने अपना बेसिक सीखा है और उसको एनहांस किया है. हर स्टूडेंट ने इक्वल एफर्ट डाला है, तो देर इज नथिंग लाइक हु इज़ बेस्ट. बट येस, इन द नियर फ्यूचर ऑन एक्सपेरिमेंट, जिस तरह वो अपने आप को एक्सपेरिमेंट करेंगे और प्रूव करेंगे, दे विल बी डूइंग बेटर इन लाइफ. पहले तो मैं बहुत कम बोलता हूँ, काम ज़्यादा करता हूँ, ये मेरा हमेशा से सिलसिला होता रहा है वैसे. लेकिन जब BND ये जब प्रोडक्ट निकलना शुरू हुआ, कि इन्होंने जो मेहनत की है उसके लिए मैं यानी कुछ ज़्यादा लफ्ज़ भी नहीं बोल सकता कि उन्होंने जितनी मेहनत की है और जितने ये पैशंस और ये इनका जितना माहौल उन्होंने बनाया है, इसके लिए मैं यानी उनको मैं ज़्यादा आशीर्वाद देता हूँ ऐसे देखा जाए तो. कि वो इतना कोई करता नहीं हम लोगों के मेकअप में भी, इतना
इतनी किसी ने मेहनत नहीं की जितनी इन्होंने मेहनत की है। आपने किन किन फेसेस पे मेकअप इतने समय से है? मैंने तो फेसेस कितने किए वो आप बोल नहीं सकते कि कि मधुबाला से लेके माधुरी यानी ऐश्वर्या राय तक मैंने मेकअप किए है। यानी लोग कहावत थी यहाँ कि जिसको भी मेकअप यानी आर्टिस्ट बनना है वो पंडरी दादा के पास पहले जाके मेकअप करे, ये था। आपका सबसे फेवरेट चेहरा